अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। और मेरी तरफ से आप सबको फ़र्स्ट रोज़ा मुबारक हो। रमज़ान की आमद हो चुकी है। कल रात रोज़े का पता चल गया था, इसलिए सबका आज रोज़ा है। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा रोज़ा जा रहा है। मेरी तरफ से तमाम मुसलमानों को पहला पहला रोज़ा मुबारक हो। और उम्मीद है कि सबके रोज़े बहुत अच्छे जा रहे होंगे। तो मैंने अपने शाम के इफ्तारी की तैयारी शुरू कर दी है, क्योंकि डे टाइम में बड़ा बिज़ी टाइम गुजरा। मैं थोड़ा सा काम कर रही थी स्कूल का, तो मैंने सोचा कि आपसे थोड़ी सी वीडियो शेयर की जाए अपने रोज़े की, कि हम क्या क्या बना रहे हैं, कैसे प्रिपरेशन चल रही है, इफ्तारी में क्या क्या चीज़ें बन रही हैं। मॉर्निंग में सोचा था कि आप साथ सैरी की भी वीडियो बनाऊंगी, लेकिन अचानक से पता ही नहीं चला, टाइम गुजर गया। तो चलें जी, स्टार्ट करते हैं अपनी प्रिपरेशन। ये देखें जी, मैंने भले बना लिए हैं, बूंदी मिक्स कर दी है, भले भी डाल दिए हैं योगर्ट में। और साथ साथ मैंने ये बनाया है मिक्सचर इसका, आलू वाले पकौड़ों का। और साथ ही ये मिक्सचर बना के रख लिया है जो सब्ज़ी वाले पकौड़े होते हैं। इसमें आलू डाला है, इसमें धनिया डाला है, इसमें बेसन है, इसमें पालक के पत्ते हैं और सारे इंग्रेडिएंट्स हैं। और साथ आलू भी कट करके रख लिए हैं। तो साथ साथ मैं आपके अपने वीडियो भी शेयर करती रहूँगी, साथ दिखाती रहूँगी क्या बना रही हूँ। और अब चलने लगी हूँ मैं पकोड़े। जी फ्रेंड्स, मैंने ऑयल गरम कर लिया था कढ़ाई में, और अब मैंने इसमें ऐड किए हैं कुछ पकोड़े। तो वो बॉयल हो चुका था, गर्मा गर्म तेल था, लेकिन मैंने इसकी फ्लेम बंद कर दी थी। तो अब जैसे जैसे पकोड़े बनते जाते हैं मैं निकालती हूँ, क्योंकि मैंने भी आलू वाले भी बनाने हैं। और मैंने अपने सारा सिस्टम बाहर कर लिया है, क्योंकि बाहर मेरे पास किचन में और काम साथ साथ चल रहा है। तो मैंने सोचा पकोड़े आज बाहर ही कर लेती हूँ, क्योंकि हमने बाहर भी एक अदर चूल्हा रखा हुआ है। पराठे बनाने हों, कोई ज़्यादा हांडी बनानी है, तो हम बाहर अपना ये काम कंटिन्यू करते हैं। जी, साथ साथ पकोड़े बना रही हूँ, और साथ मैंने सोचा है कि थोड़ी सी अपनी तस्बीह भी पढ़ लूँ। ये देखिए काउंटर, क्योंकि अभी मैंने तस्बीह नहीं पढ़ी थी आज दिन को। तो ख़ास तौर पर कुछ अज़कार होते हैं जो हम रमज़ान के दिनों में करते हैं। वैसे तो हर वक्त कुछ ना कुछ पढ़ते रहना चाहिए, लेकिन कोई ना कोई शाम के टाइम दुआएं, सूरह माइदा की एक आयत है वो मैं पढ़ती हूँ शाम में रोज़े के टाइम से पहले और फजर के बाद। और साथ शरीफ पढ़ती रहती हूँ। तो बस सब साथ साथ काम चल रहा है, क्योंकि टाइम थोड़ा रह गया, पता ही नहीं चलेगा, अचानक से रोज़े का टाइम आ जाएगा ओपन इफ्तारी का। तो मैंने कहा आपके साथ भी अपनी थोड़ी सी वीडियो शेयर कर लूँ। चलें जी, साथ साथ अपने पकौड़े भी देखते हैं। ये देखें फ्रेंड्स, मेरे जल्द से जल्दी पकोड़े बनना शुरू हो गए हैं, क्योंकि आंच मैंने तेज़ रखी हुई थी, अब मैंने थोड़ी सी लाइट फ्लेम कर दिया है। मुझे ऐसे लग रहा है जैसे थोड़े से डार्क हो गए हैं। तो चले, मैं नेक्स्ट वाले इंशाल्लाह जल्दी निकाल लूँगी। ये देखिए, मैंने साथ ही दूसरे बनाने शुरू कर दिए, आलू वाले पकोड़े। तो साथ साथ आलू वाले बनेंगे, क्योंकि वो जो पकोड़ों का मटेरियल था दूसरा, वो थोड़ा सा लाइट लग रहा था, उसको थोड़ा सा थिक करेंगे। तब तक मैंने आलू वाले पकोड़े भी साथ कर लूँ। ये देखें जी, मैंने आलू के सारे पकौड़े डाल दिए हैं, और थोड़े से पक गए थे, थोड़े से रह गए थे, उनका वो भी जल्दी से फ्राई कर लूँ। जी फ्रेंड्स, मैंने अपनी इफ्तारी की तैयारी कर ली है। पकौड़े बनाए हैं, दही बल्ले बनाए हैं, साथ हमने ड्रिंक में रखा है स्ट्रॉबेरी का जूस। तो जी, हम रोटी सालन बाद में खाएँगे। तो चलें जी, इनका थोड़ी सी वीडियो आपके साथ शेयर कर दूँ। और खजूरें तो लाना ही भूल गई, मैं खजूरें भी लेकर आती हूँ भी, साथ ही केचप भी है। और जी, खजूरें भी मैंने ला के रखनी है, क्योंकि ज़रा जल्दी से हो रही थी, एकदम इफ्तारी का टाइम आ जाता है सर पे। तो मैंने सोचा कि जल्दी से ला के रख लूँ। चलें जी, इफ्तारी के बाद फिर आपसे मुलाकात होती है। जी फ्रेंड्स, इफ्तारी कर ली थी सब ने, और अब ऑलमोस्ट 7 o'clock हो चुके हैं। तो सब के लिए अब मैं बना रही हूँ चाय। ये देखिए, टाइम हो रहा है 7 बज चुके हैं, पूरे बजने वाले हैं बल्कि। साथ साथ मैं बना रही हूँ चाय, क्योंकि सारा दिन रोज़ा था सबका, तो थोड़े से थकन उतारने के लिए चाय पीते हैं। भाई के साथ कोई और लोग भी हैं, उनके लिए भी बना रही हूँ। तो चाय ऑलमोस्ट बॉयल हो चुकी है, और कलर देखिए कितने मज़े का आ रहा है। तो बस अब ये कप्स में डालती हूँ, और फिर हम पीते हैं चाय। और आई होप सो सबका रोज़ा बहुत अच्छा गुजरा होगा। हमारा तो बहुत अच्छा गुजरा अल्हम्दुलिल्लाह। पहले रोज़े का पता ही नहीं चला, इतनी आसानी से इतना अच्छा ठंडे ठंडे मौसम में गुजर गया। अल्लाह मियाँ हम सबको रोज़ा रखने की तौफीक दे, आमीन।
जी फ्रेंड्स, सब कामों से फ्री हो गई हूँ और अब मैं पीने लगी हूँ 1 कप ऑफ टी। टी पीनी ज़रूरी होती है ना इतना थकने के बाद। तो आप बताइएगा कि आप लोगों का रोज़ा कैसा गुज़रा। बहुत मज़े का, बहुत अच्छा, और पता ही नहीं चला, भूख का भी नहीं पता चला, प्यास का भी नहीं महसूस हुआ। आई होप सो सबके रोज़े अच्छे गुज़रे होंगे, सबका पहला रोज़ा अच्छा गुज़रा होगा। अभी तो इतने रोज़े ही नहीं गुज़रे, सॉरी, गलती हो जाती है। तो जी, अब मैं चाय पीऊँगी और थोड़ा सा अपना काम करूँगी स्कूल का, और अगर मौका मिला तो कोई वीडियो बना लूँगी, अदरवाइज़ कुछ और कर लूँगी। तो चलें जी, आपके साथ एक नई वीडियो में मिलेंगे इंशाल्लाह। कोशिश करूँगी डेली बेसिस पे आपके साथ अपना व्लॉग शेयर करूँ। अभी बहुत गर्म है, तो जैसे जैसे मौका मिलता जाता है आपके साथ शेयरिंग करती रहूँगी। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा, और मेरी वीडियो को अपने फ्रेंड एंड फैमिली के साथ लाइक एंड शेयर करवाइएगा। शेयर करवाना आपका काम है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो आई होप सो कि आप अपने कमेंट से ज़रूर अदा करेंगे। एक नए व्लॉग, छोटे से व्लॉग या वीडियो के साथ फिर मिलेंगे इंशाल्लाह। अल्लाह हाफ़िज़ कहने लगी थी तो याद आया कि आपसे एक बात और शेयर करनी थी कि आप लोगों ने अपने फैमिली में, फ्रेंड्स में, सबके साथ कोशिश करें रमज़ान के महीने में अपने आप को बेहतर करने की कोशिश करें। अपने घर वालों के साथ दिलों में कोई बुरी चीज़ है, किसी के लिए बुरा है, बोगस है, अदावत है, उसको ख़त्म कीजिए और सबके साथ हंसी खुशी प्यार के साथ रहिए। हमारा इस्लाम भी यही दर्ज देता है, और जिस बाबरकत महीने में हम चल रहे हैं, जिस महीने में हम रोज़े रख रहे हैं, उसके तवसत से हमें यही सबक मिलता है कि हम अपने आप को दुरुस्त करने की कोशिश करें। हर इंसान में कहीं ना कोई गलती होती है। अपनी गलती को हम सब ने मिलकर सुधारना है। और ये छोटे से मैसेज के साथ मैं अपने व्लॉग का एंड करती हूँ। इंशाल्लाह कल एक नए व्लॉग के साथ फिर मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।